मेरी तबीयत खराब है। No, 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 no. कोरोना टेस्ट करवाओ मेरे कोलों गगड़िया यार लगदा है No, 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 no. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेले लोग, माजिद अली और पाकिस्तान एंटरटेनमेंट एक बार फिर हम साथ हैं और वीडियो से आपको पता चल गया है कि आगे क्या होने वाला है। और बहुत शुक्रिया 1000 सब्सक्राइबर करने का। आपने बहुत कम अरसे में बड़ा ज़्यादा प्यार दिया। आप ऐसे ही हमें प्यार देते रहना। पाकिस्तान जिंदाबाद। पागल है तेन समझ नहीं आती है कि मैं वैक्सीन कराई हुई तू फिर मेरे मुंह से मार जाना की होया पागल यार है तू पागल है नहीं आंदी ओह नो नहीं आंदी है की करना ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਨੇਛਾ ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਕੀਤਾ ਯਾ ਤੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੈਨੂੰ ਤਮੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੇਰੀ ਤਬੀयत ਖਰਾਬ ਮੇਰੀ ਤਬੀयत ਖਰਾਬ ਹੈ ਪਾਗਲ ਹੈ ਤੂੰ ਪਾਗਲ ਹੈ ਪਾਗਲ ਹੈ ਕੀਤਾ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਜ਼ੁਕਾਮ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ੁਕਾਮ ਲੱਗਾ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ੁਕਾਮ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਮਸ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਹਾਂ ओ भाई मजाक करने पे हमारी ओ वे कैमरा लगा ਓਏ ਯਾਰ हाथ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ੁਕਾਮ ਲੱਗਾ ਇੱਧਰ ਕਰਕੇ ਮਾਰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ੁਕਾਮ ਮੇਰੀ ਤਬੀयत ਖਰਾਬ ਹੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਉਧਰ ਮੈਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਂਦੀ ਕੈਮਰਾ ਲੱਗਾ ਹੀ ਭਵਾਨ ਹੱਥ ਲਾ No, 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 no. कोरोना टेस्ट करवाया यार मैं पागल है तू पागल है शावर है यार पानी ला यार रहे स्पार्कल है तू फड़ के मार मार चपेड़ा लाल कर देता ओनू ओ वे हाथ ला दे ये क्या कर रहे हो ये क्या बदतमीजी है ये क्या दिया है ये टेस्ट करवाए हैं तो करवाए हैं तो क्या हो गया ये क्या सब क्या करवाते हैं ये कर क्या रहे हो पागल हो तुम ये क्या कर रहे हो तुम क्या कर मुझे नजला लगा हुआ नजला भाई लगा तो क्या- भाई यार पानी है यार वो कैमरा लगा हुआ है यार हाथ ला दें यार कैमरा लगा हुआ है। यार ये क्या कर रहे थे आप बंदा आ गया जे ठीक है यार की तरीका है तेरा मुंह वेख के निछ आई जांदी है और नीचे जाइए मैं तेन की तरीका मैं अपने ध्यान जाने हैं मैं ओ तेरा मुंह ऊपर वेख मेरे कोलों गगड़िया जे तेरा मुंह वेख के निछ आई जांदी जानी चाहती है तेरे भाई मजाक कर रहे हैं यार सॉरी यार है तो कोई तरीका नहीं बनता भी यार टेंशन ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ मारी सॉरी कैमरा लगा है मेरा तो सही हो रहा तेरा खराब है जा पर No, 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 no. ਮੈਨੂੰ ਅਕਲ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਗਿੱਟਿਆਂ ਚੋਂ ਤੇਰੀ ਦਿਮਾਗ ਤੇਰੀ ਵੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਓ ਨੋ ਲਓ ਆਪਣੀ ਸੈੱਟ ਕਰ ਮਾਮਾ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ ਰੁਕ ਨਹੀਂ ਹੈ कर रहे हैं तो मैं कहने हम आए ना फाड़ो देखो कैमरा लगा सॉरी जी दोस्तों, कैसी लगी वीडियो आपको? आज मुनीब का पहला दिन था एज ए प्रैंकस्टर और बच्चे ने बड़ी एफर्ट दिखाई है। अगर आपको